Good morning everyone. I am Sunita Dodia from St. Mary's High School, Mogri. So today we will learn phonics to textbook, and in phonics to textbook we will start our new sound, that vowel sound E. Okay. We have already completed vowel sound A. Okay. Vowel sound A and vowel sound A related so many word family we have already completed in previous video. So today we will start our new sound, that vowel sound E. Vowel sound E. Okay. So we will start vowel sound E and we will frame some spelling related vowel sound E. The vowel sound E. We will start E and word family. Okay, E and word family. P plus E and P-E-N, pen. H plus E-N, H-E-N, hand. T plus E-N, P-E-N, pen. P. Okay, P sound is P. H sound is H. T sound is T. P-E-N, pen. P plus E-N, P-E-N, pen. H plus E-N, H-E-N, hand. T plus E-N, T-E-N, pen. Then ED word family. ED. ED word family. ED. B plus ED. W plus ED. T plus ED. B plus ED bad. B ball. ठीक है. W है ना, bad. W. T ta. So B plus ED, BED bad. W plus ED bad. And T plus ED bad. Then EP. EP word family. EP word family. EP word family. J plus EP. N plus EP. P plus EP. J plus EP sound is jaw. N sound is na. P sound is pa. P pa. J plus EP jet. N plus ED and ED net. P plus ED PED pet. EG. Now EG word family. EG word family. आप देख रहे होंगे कि सब में
ठीक है। तो देखना अभी जो स्पेलिंग मैं लिखूंगी उसमें सब में जी जहाँ पे आएगा वहां पे बोला जाएगा ग, है ना। तो इसलिए यहाँ पे मैं लेटर चेंज कर रही हूँ, के प्लस ई जी, है ना, के ई जी, सॉरी के ई जी, है ना, कैट। देखो के क, है ना, जी ग, यहाँ पे क ए ग, है ना, कैट। एल प्लस ई जी, लैब। पी प्लस ई जी, पैड। ठीक है, तो इसीलिए मैं बार बार साउंड वहां पे चेंज कर रही हूँ कि आप लोगों को ये समझ में आए। अभी हम लोग यहाँ पे टेक्स्ट बुक देखते हैं। टेक्स्ट बुक में से बहुत सारे जो वर्ड्स है वो मैं आपको दिखाती हूँ। जो वर्ड है वो रीड अलाउड सम वर्ड्स विथ ई। ओके, ये देखो टेक्स्ट बुक हमारा है। ये टेक्स्ट बुक में हमारा जो फैमिली है ई एन ई डी ई टी ई जी ई बी। ओके, सो ये वर्ड आप लोगों को घर पे बोल के प्रैक्टिस करना है, स्पीकिंग करके आपको बोल के ये सीखना है। क्योंकि जब भी मैं ऐसे जो वर्ड बनाना सिखाया वो सेम ऐसे नोटबुक में भी प्रैक्टिस कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे पी ई एन लिखा है, ठीक है, तो डिफिकल्ट लगता है कि बच्चा नहीं पढ़ पा रहा है, तो ऐसे प्लस करके उनको सिखाना। ठीक है, तो यहाँ पे मैं रीड अलाउड सम वर्ड्स विथ ई साउंड। ओके, सो यहाँ पे है पी ई एन पेन, टी ई एन टेन, एच ई एन हैंड, एम ई एन मैन, डी ई एन डैन, वाई ई एन यैन, एफ ई एन फैन, बी ई एन बैन। ये मैं आप लोगों को इसीलिए बताया कि आपको घर पे बच्चों को ये वे में प्रैक्टिस थोड़ा देना है। प्लस निकाल के भी दे सकते हो, अपने आप वो लोग बोले और अपने आप वो स्पेलिंग को देख के अपना खुद का स्पीकिंग खुद करे, ऐसा आप घर पे उनको सिखा सकते हो, है ना। फिर देखो यहाँ पे ईडी है, तो बच्चे को बोलना है कि आगे का जो लेटर है वो ही चेंज हुआ है। यस, यहाँ पे भी देखो ई एन, तो पीछे जो ई एन सब में सेम है, आगे का लेटर क्यों चेंज किया है कि वो मेन साउंड है इसीलिए। यस, तो सब साउंड के जो स्पेलिंग है वो सब वो अलग अलग वे में बोलेंगे तो उनको तुरंत समझ में आएगा। यहाँ पे देखो ईडी, तो यहाँ पे बी ई डी, तो बी अलग आया। यस, बे इज डिफरेंट हियर, देन आर इज डिफरेंट, देन डब्ल्यू इज डिफरेंट, देन टी डिफरेंट, देन एफ, देन एल। तो बी का साउंड सीखेगा बच्चा, आर का भी साउंड सीखेगा, डब्ल्यू का, टी का, एफ का, एल का। तो इसलिए ये बार बार वर्ड फैमिली रिपीट क्यों हो रहा है, पर आगे का जो लेटर है वो चेंज होता है, तो वो साउंड उसको सीखना मिलेगा। इसीलिए यहाँ पे देखो जे ई टी, ई टी वर्ड फैमिली, ठीक है, जे ई टी जेट, यस, देन एन ई टी नेट, डब्ल्यू वी ई टी वैट, पी ई टी पैट, डब्ल्यू ई टी वैट, बी ई टी बैट, जे ई टी जेट, एस ई टी सेट, एम ई टी मैट, एल ई टी लेट। देन इजी वर्ड फैमिली, के ई जी कैट, एल ई जी लैग, पी ई जी पैग, बी ई जी बैग। ओके, देन ई बी, डब्ल्यू ई बी बैग। ठीक है, फिर यहाँ पे पिक्चर दिए हैं और पिक्चर
ही यहाँ पे M+EN मैन, तो दो मैन यहाँ पे है, उनका पिक्चर दिया है तो बच्चा तुरंत समझ सकता है। ठीक है, हमारे स्टूडेंट्स को तुरंत समझ में आता है कि जो पिक्चर दिया है उसको सिर्फ हमें थोड़ा उनको एक्सप्लेन करना है कि MEN मीन्स मैन, मैन मीन्स जो ये पिक्चर है वो मैन का पिक्चर है, ऐसे उसको समझाना। देन FED फैड, फैड मीन्स खाना खिलाना। ठीक है, तो यहाँ पे आपको एक्सप्लेन भी करना है कि देखो ये एक गर्ल है और वो जो फैड मीन्स खिलाना, तो वो उनको फीड कर रही है। यस। देन B+ET बैट मीन्स ऐसे बैट करते हैं, बैठे, ये गेम है, वो सब आपको अपने आप उनको माइंड में डाल सकते हो। फिर R+ED रेड मीन्स रेड कलर है सिर्फ, तो उसको हम लोग रेड बोलते हैं। देन वैट, यहाँ पे है देखो वैट, W+ET वैट, वैट मीन्स गीला होना। ठीक है। देन D+EN डैन, ये डैन का है ना, गुजराती में लोग बोलते हैं गुफा जैसा कुछ होता है ना, उसको डैन बोलते हैं। L+ED लैड, लैड मीन्स लेके जाने का, देखो ये उसको, ये गर्ल है और उसके पपी को वो लैड करके जा रही है। V+ET वैट, वैट मीन्स ये डॉक्टर है और वो उनको देख रही है। ऐसे आप लोग पिक्चर दिखा के भी उनको बहुत सारे वर्ड्स सिखवा सकते हो। आप लोग उनको ऐसे वे में घर पे प्रैक्टिस करवाना। थैंक यू सो मच, एंड यू हैव टू प्रैक्टिस एट होम ऑल दी साउंड, that A to Z sound. Okay, thank you.